इस वक्त मैं मौजूद हूँ अल मंजर जानसरों पे और ये देखें सैलाब का पानी यहाँ पे आ चुका है और कितनी आप चेक कर सकते हैं कितना तेज है पानी और सिंध को बहुत ही खतरा है। पंजाब और केपी के में फुल पानी आ चुका है। अब सिंध में भी हाई अलर्ट कर दिया गया है कि आप ये चेक कर सकते हैं कि अभी इतना है कि कुछ दिनों के बाद जो ये कह रहे हैं कि 6 तारीख को जो ऐलान किया है इन्होंने हाई अलर्ट, तो 6 तारीख को कितना पानी होगा या पानी की हालत आप चेक कर सकते हैं। तो जो भी अपडेट होगी वो मैं आपको देता रहूँगा।